हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू पटेल्स किचन। आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ तवा चिकन की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने चिकन ले लिया है 300 ग्राम बोनलेस, ऑयल ले लिया है 2 टेबलस्पून, कोरिएंडर लीव्स, गार्लिक, जिंजर, ग्रीन चिलीज, क्यूमिन पाउडर, सॉल्ट, गरम मसाला पाउडर, टोमेटोज ग्रेट किया हुआ, दही, रेड चिली पाउडर एंड टर्मरिक पाउडर। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर ये वाला पैन यूज कर रही हूँ। मैंने इसमें ऑयल ऐड किया है। अब मैं जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट ऐड करूंगी। जिंजर एंड गार्लिक ऐड करने के बाद मैंने इसमें ग्रीन चिलीज ऐड की है। उसके बाद मैंने इसमें चिकन भी ऐड कर लिया है। फ्रेंड्स, अब मैं इसे अच्छे से कुक होने दूंगी। उसके बाद सारे स्पाइसेस और टोमेटोज ऐड करूंगी। मैंने कवर करके 5 मिनट के लिए रखा है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी टोमेटोज, योगर्ट, कोरिएंडर, गरम मसाला, सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, टर्मरिक पाउडर, जीरा पाउडर। अच्छे से मिला ले और उसे 5 मिनट तक पकने दे। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना और हाँ, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो देखो फ्रेंड्स, 5 मिनट हाई फ्लेम पर कुक करने के बाद ये कंडीशन हो गई है। चिकन हमारी ऐसी बन गई है। तो मैं इसमें ऐड करूंगी थोड़ा सा दही और थोड़ा सा बटर। आप चाहे तो इसमें कलर भी ऐड कर सकते हैं, रेड कलर, बट मैं यहाँ पर ऐसे ही रख रही हूँ। देखो फ्रेंड्स, मैंने अबाउट 1 टेबलस्पून बटर ऐड किया है और 2 टेबलस्पून योगर्ट ऐड किया है। अब मैं इसे अच्छे से मिला लूंगी। 2 मिनट के बाद इसे डिश आउट कर लूंगी। ये देखो फ्रेंड्स, चिकन भी अच्छे से कुक हो गया है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है विद द अनियन रिंग्स और पराठा बना लिया है साथ में। सो दैट्स इट फॉर टुडे। होप यू लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।